क्या मुझे कोई सुन सकता है? हेलो, कोई मुझे सुन सकता है? वहाँ कोई सुन सकता है? मैं कोशिश कर रहा हूँ, सिस्टम जैम है। काम पर ध्यान दो बेटा, कामयाबी कदम चूमेगी। हाँ थैंक्स डैड। अब समझा। लगता है कोई नजदीक है, कोई आ रहा है। ये सुरंग कहाँ खुलती है? शायद ही खुलती होगी पार्क की तरफ। ये तो टीरेक्स है, टीरेक्स है क्लेयर, ये तो टीरेक्स है, टीरेक्स है, टीरेक्स है। मुंह बंद करोगे? ये टीरेक्स नहीं है। हो भी सकता है। क्या मतलब? लंबी सांसें लो फ्रैंकलिन। ये टीरेक्स नहीं है। ये भी कोई काम थोड़ी ना उससे। अब हम क्या करें? अब हम क्या करें? ये अटक गई है। कुर्सी दो। चलो, निकलो। चलो यहाँ से भागे। हो गए।